नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम वैद्यनाथ का कल्पतरु रस और हमदर्द का जोशीना के बारे में चर्चा करेंगे। आजमाया हुआ यह फार्मूला आज हम आपके सामने वर्तमान स्थिति में जो महामारी फैली हुई है, काफ़ी जनमानस उससे पीड़ित है, ऐसे समय में यह प्रयोग हमारे लिए काफ़ी वरदान साबित हो सकता है। कल्पतरु रस, इस रसायन के सेवन से और खाने से, सूंघने से, यह रस खाने और सूंघने दोनों कामों में आता है। इस रसायन के सेवन से वात, कफ, ज्वर अर्थात दूषित वायु और कफ से उत्पन्न बुखार, खांसी, श्वास रुक जाना, प्रतिश्या यानी जुखाम एवं बुखार में अंगों का जकड़ना तथा दर्द होना, मुंह और नाक से लार और पानी टपकना, अग्निमांद, अरुचि आदि नष्ट हो जाते हैं। इसको सूंघने से कफ और वायु से उत्पन्न सिर दर्द दूर हो जाता है तथा मूर्छा, बेहोशी, प्रलाप, छींक की रुकावट आदि में भी बहुत लाभ होता है। ज्वर पीड़ित रोगी की छाती में कफ भरा हो, श्वास प्रकोप, घबराहट आदि लक्षण हो तो इस रस के सेवन करने से उत्तम लाभ होता है। सर्दी, जुकाम, खांसी और गले में खराश, ये कुछ ऐसे रोग हैं जिससे हर उम्र के लोग शिकार होते हैं। इम्यूनिटी कमजोर होने की वजह से बच्चों और बूढ़ों में यह समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर इन बीमारियों की शुरुआत में खत्म नहीं किया गया तो बाद में ये गंभीर रूप ले सकती हैं। आपके आसपास ऐसे कई लोग होंगे जो इस वक्त इस तरह की समस्या से पीड़ित हैं और सही उपचार की तलाश में हैं और परेशान हैं। सर्दी, जुकाम, खांसी, गले में खराश आदि जैसे रोगों के उपचार आपको बहुत मिल जाएंगे, लेकिन जो बात प्राकृतिक उपचारों में है वह किसी में नहीं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये रोगों को जड़ से खत्म करते हैं और इनका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। यदि आप सर्दी, जुकाम, खांसी और गले में खराश की समस्या को दूर करने के लिए प्राकृतिक तरीका अपनाना चाहते हैं तो हर्बल यूनानी पद्धति से बना हमदर्द जोशीना सिरप का सेवन कर सकते हैं। यह इस तरह के रोगों के लिए एक बेहतरीन सिरप है। यह सामान्य सर्दी और खांसी की रोकथाम और उपचार में बहुत ही सहायक है। इसे कफ सिरप के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं जो खांसी, सर्दी और गले की खराश के शुरुआती लक्षणों के खिलाफ लड़ता है। पूरी तरह से प्राकृतिक, गैर नशीले, यानी इसमें किसी भी प्रकार की नशीली दवा नहीं डली हुई है, फार्मूले से बना यह सिरप छाती में जकड़न, नाक की सूजन, जुकाम, खांसी और सर्दी में बिना किसी दुष्प्रभाव जैसे नींद का ना आना आदि के शरीर को राहत पहुंचाता है। अगर आपके घर में कोई सदस्य इस तरह की समस्या से परेशान रहता है तो उन्हें यह सिरप और इसमें कल्पतरु रस 1 से 2 मिलीग्राम यानी 1 से 2 रत्ती डालकर गुनगुने पानी में 2 चम्मच जोशीना मिलाकर 1 कप गुनगुने पानी में अगर आप मिलाकर देते हैं तो यह आपको अत्यंत लाभ देगा। यह सामान्य सर्दी और खांसी की रोकथाम और उपचार में बहुत ही सहायक है। इन दोनों का मिश्रण, कफ सिरप और कल्पतरु रस का दोनों का मिश्रण हो जाने से जो लोग अभी सर्दी, खांसी, छींक ना आना या छींक आना आदि की समस्या से परेशान हैं, बुखार की समस्या से परेशान हो रहे हैं, यह पूरी गैर नशीले फार्मूले से बना सिरप है और यह भी शुद्ध आयुर्वेद पद्धति से बना हुआ कल्पतरु रस, जिसमें शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, शुद्ध मीठा तेलिया, शुद्ध मेंसल, विमल यानी रूपा मक्खी, सुहागा की खील, सौंठ, पीपल, काली मिर्च आदि के मिश्रण से यह बना है। हमदर्द जोशीना की सबसे बड़ी खासियत 12 खास औषधियाँ हैं जिनके मिश्रण से ये सिरप बना है। इसमें मुलेठी, उन्नाव, अमलतास, तुलसी जैसी जड़ी बूटियाँ शामिल हैं। मुलेठी और उन्नाव की मदद से गले में खराश और खांसी से राहत मिलती है तथा
रेस्पिरेटरी सिस्टम स्वस्थ रहता है। तो वहीं अमलतास और तुलसी बदलते मौसम में खांसी, सर्दी और सीने में जकड़न के उपचार में सहायक है। कल्पतरु रस खास तौर से श्री बैद्यनाथ आयुर्वेद भवन झांसी द्वारा निर्मित किया जाता है और जोशीना खास तौर से सिर्फ हमदर्द कंपनी द्वारा निर्मित किया जाता है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।